हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल मेडिसिन जीके में। यहाँ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दी जाती है। आज हम छोटे बच्चे को सर्दी खांसी या कफ हो जाए उसके लिए बात करेंगे। बच्चे को सर्दी खांसी हो जाए उसके लिए होम्योपैथिक में होम्यो कफ सिरप बहुत ही अच्छी दवा है। यह बच्चे को पिलाने से बहुत जल्द सर्दी खांसी आराम हो जाता है। यह दवा का प्राइस बहुत ही कम है, 15 से 16 रुपया में ही मार्केट में आपको मिल जाएगा, या किसी दुकान के पास या किसी होलसेलर के पास ये मिल जाएगा। अगर बच्चा छोटा हो तो उसे 2 से 3 बूंद 1 चम्मच माँ के दूध में या 1 चम्मच पानी में रख के पिलाना है। अगर बच्चा 6 माह से ऊपर हो तो उसे 5 से 7 बूंद 1 चम्मच माँ के दूध में रख के पिलाना है। इसे पिलाने से बच्चे को बहुत ही जल्दी सर्दी खांसी आराम हो जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर हमसे कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।